हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि मिजाज आली बखैर होंगे। इस्तकबाल है आप सबका हमारे यूट्यूब तिब्बी चैनल शेख उज़ैर हेल्थ केयर में। दोस्तों, आज आपके दरमियान एक बेहतरीन और मुजर्रब नुस्खे के साथ हाज़िरी हो रही है, जिसकी ज़रूरत वैसे तो सारा साल रहती है, लेकिन मौसमी तब्दीलियों की वजह से होने वाली इन्फेक्शन, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सांस की तंगी, दमा और दीगर बहुत से अमराज का बेहतरीन इलाज है। आते हैं सबसे पहले नुस्खे की तरफ। उसके बाद इसके फ़ायदे और गुणों पर बात होगी। आपको लेना है हल्दी खाम साबुत, यानी साबुत हल्दी कच्ची 50 ग्राम, पुस्त शीरी 50 ग्राम, काकड़ा सिंगी साफ़ सुथरी 50 ग्राम, रेवंद खताई 50 ग्राम, राल सफ़ेद 50 ग्राम, सौंठ 25 ग्राम, करनफल यानी लौंग 25 ग्राम, मगज़ जायफल 25 ग्राम, जावित्री 25 ग्राम, दारचीनी 25 ग्राम, कुश्ता 12 शिंगा दर शीर मदार, जो शीर मदार में तैयार हुआ हो आके के दूध में 25 ग्राम, कुश्ता गौदंती दर बरगे नीम, जो गौदंती का कुश्ता नीम के पत्तों में तैयार हुआ हो 25 ग्राम। इन तमाम अद्वियात को बारीक पाउडर बनाकर कपड़ छान कर लें और 500 मिलीग्राम वाले कैप्सूल भर लें। बड़ों को दिन में 3 बार एक एक कैप्सूल खाने के बाद दूध, पत्ती या चाय के साथ, और बच्चों को उनकी उम्र के हिसाब से। इन कैप्सूल के साथ अगर शहद और शरबत मुरक्कब बर्क बांसे वाला भी इस्तेमाल करवाया जाए तो रिजल्ट पहली ही खुराक से आपके सामने होगा। तो इंशाल्लाह ये दमा, हर किस्म की खांसी, खुश्क हो या बलगमी खांसी, काली खांसी हो, फेफड़ों के तमाम रोगों में और गले के रोगों में और गले के वर्म में, सांस की तंगी में, नज़ला, ज़ुकाम, मौसमी एलर्जी और मौसमी तब्दीलियों के असरात, हर किस्म के वायरस के लिए अक्सरी दवा है। बेहतरीन हर्बल एंटीबायोटिक दवा है। बनाएं और फ़ायदा उठाएं और मुझ नाकारा को भी अपनी दुआ में याद रखें। दोस्तों, हमारे चैनल पर मज़ीद तिब्बी मालूमात व तहक़ीक़ात, जिस्मानी अमराज और उनके इलाज और कुदरती जड़ी बूटियों द्वारा इलाज, फलों और सब्जियों के ख़ास और उनके फ़वाइद और बहुत सारी मालूमात, अपने मुजर्रबात और तजर्बात बयान किए जाते हैं। इन सारी मालूमात को हासिल करने के लिए आप ख़ुद भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्त अहबाब को भी दावत दीजिए। इंशाअल्लाह हम आपकी इसी तरह खिदमत करते रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि मिजाज आली बखैर होंगे।